Subscribe now and press the bell icon. हेलो दोस्तों, आपका फ़ोन में भी आवाज़ कम आता है आप बढ़ाना चाहते हो? यह वीडियो आपके लिए है। नमस्कार दोस्तों, आज हम बताने वाले हैं कि आपका मोबाइल फ़ोन में वॉल्यूम कम है तो हमें बढ़ाने के लिए क्या करना होगा। आइए इस वीडियो में हम बताएंगे कि आप अपना मोबाइल का आवाज़ कैसे बढ़ा सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। इससे पहले चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा, क्योंकि हमारी वीडियो सबसे पहले पाने के लिए चलिए चलते हैं आवाज़ बढ़ाने की ओर। इसके लिए हमें प्ले स्टोर पे जाना होगा। मैं प्ले स्टोर ओपन कर रहा हूँ। यहाँ पे सर्च करना होगा वॉल्यूम बूस्टर। मैं यहाँ पर सर्च कर रहा हूँ वॉल्यूम बूस्टर। यहाँ पर सर्च कीजिएगा दोस्तों, यहाँ पे आ जाएगा। मेरे में तो वॉल्यूम बूस्टर ओपन ही है, मैं यहाँ से ही ओपन कर लेता हूँ। ओपन होने के बाद दोस्तों बूस्टर 0% दिखाई देगा। यहाँ पर आपको आवाज़ बढ़ाने के लिए हमें जितना आप अपना आवाज़ बढ़ाना चाहते हैं, जितना परसेंट आप बढ़ा सकते हैं। मैं 100% कर देता हूँ, 60% कर देता हूँ, 60% तक ऑप्शन है। मैं 60% कर दिया। मैं यहाँ से बैक आ जाऊँगा। बैक आने के बाद दोस्तों हम म्यूजिक अपना स्टार्ट करके देख लेंगे आवाज़ बढ़ा या नहीं बढ़ा। आप सुन पा रहे हैं। मेरे मोबाइल फ़ोन में काफ़ी आवाज़ बदल चुका है। पहले जितना आवाज़ नहीं दे रहा था उससे भी ज़्यादा दे रहा है। इसी तरह आप अपना भी मोबाइल फ़ोन का आवाज़ बढ़ा सकते हैं। यह वीडियो आपको कैसी लगी? अच्छा लगा तो हमें कमेंट और सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा। Subscribe now and press the bell icon.